एबीसी बुलेटिन विच तुहाडा सारयां दा स्वागत। मैं हां संदीप लादूका। अज दीआं मुख खबरां दे उत्ते नज़र मारांगे। सब तो पहला रुख करदे हां पंजाब दे मुख मंत्री भगवंत मान दी कारवाई दा। एक ट्वीट पहला कीता गया जिस विच कहा गया पंजाबियों लई खुशखबरी है, एक प्राइवेट थर्मल प्लांट सरकार खरीदण जा रही है और वेरवे जल्द जारी कीते जाणगे। इस दे नाल ही पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान ने मध्य प्रदेश विच जाके एक रैली नूं संबोधन करदिआं पंजाब दे विच कीते जा रहे कम्मां नूं लै के प्रचार कीता और कहा कि इत्थे भी इसे ढंग दे नाल सानूं मजबूत होण दी लोड़ है। असीं हौली हौली करके पूरे देश दे विच विस्तार करना है और साडी कौमी पार्टी भी इसे करके बन चुकी है। लोगों का साथ चाहिए पंजाब दे विच। उन्होंने जिवें पहलां दे वांग जिवें राजस्थान विच गए सन गंगानगर च रैली की तो उदों सोले गाए अपनी सरकार दे ते अज भी गाए गए और उत्थे उन्होंने ये भी कहा कि असी किहड़े किहड़े काम कर रहे हैं, चाहे मुहल्ला क्लीनिक का प्रचार होवे, सिक्ख्या सुधार का प्रचार होवे, बिजली मुफ्त देण दी गल होवे, इत्थों तक कि भ्रिष्टाचारियों नूं नत्थ पाउण दी गल होवे। उन्होंने कहा कि हुण पहलां वालियां गल्लां नहीं रहियां, पंजाब दे विच पूरियां लहरां बहरां ने अपने ढंग दे विच जिवें अंदाज दे विच प्रचार करदे ने उन्होंने कीता। इस दे नाल ही दूजे पासे अगली खबर जुड़ी है विरोधी धिर दे आगू प्रताप सिंह बाजवा दे। प्रताप सिंह बाजवा ने मध्य प्रदेश की इस चोण रैली नूं लै के काफ़ी निशाने साधे। उन्होंने कहा कि पंजाब सूबे नूं लगता है आम आदमी पार्टी ने ATM बना के रख दिता है, जदों दिल करदा आम आदमी पार्टी दे सुप्रीमो इस नूं वरत लैंदे ने, जदों दिल करदा इसकी दुरवरतों करदे। इस बारे उन्होंने होर घेरदिआं होइआं की आख्या, उन्होंने कहा कि पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान की अगवाई वाली जिहड़ी पंजाब सरकार है उसके उत्ते दोष लाया कि वह दूजे सूबिआं विच पार्टी के विस्थार लई पंजाब विच टैक्स भरन लई लोकां दा पैसा बर्बाद कर रहे ने। कांग्रेस के आगू प्रताप सिंह बाजवा ने भी कहा कि जदों भी पंजाब दे मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी सुप्रीमो ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨਾਲ ਦੂਜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਦੀਆਂ ਰੈਲੀਆਂ ਅਤੇ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ਾਂ ਲਈ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਦੇ ਖਰਚੇ ਸਮੇਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਰੋਤਾਂ ਦੀ ਦੁਰਵਰਤੋਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਆਪ ਦਾ ATM ਬਣ ਗਿਆ ਜਾਪਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪ ਦੀ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਲੋੜ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਲਾਭ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਤ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਸੂਬੇ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਜਿੱਥੇ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਹੈ ਭੈੜੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਵੇਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣਾ ਹੈ ਇਸ ਬਾਰੇ ਰਣਨੀਤੀਆਂ ਘੜਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਉੱਥੇ ਰੈਲੀਆਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ ਸਰਕਾਰ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਸ ਬਾਰੇ ਝੂਠਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਗੁਜਰਾਤ ਕਰਨਾਟਕ ਅਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਵੇਲੇ ਵੀ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵੇਲੇ ਆਪ ਦੀ ਚੋਣ ਮੁਹਿੰਮ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੀ ਪਈ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚੋਂ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦਲੀਲਾਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਸ਼ਨ ਵੇਲੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠੇ ਸਨ ਤਾਂ ਖੁਦ ਸਪੀਕਰ ਕੁਲਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਦਵਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖਰਚਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਫੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਆ ਉਹ ਉਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ ਸਰਕਾਰੀ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਚੋਣਾਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਫੰਡਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਵਾਲੇ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਝਟਕਾ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਣਾ ਤੈਅ ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿਸਥਾਰ ਲਈ ਸੂਬੇ ਦੇ ਸਰੋਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਕਰਨ ਤੋਂ ਗੁਰੇਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਅਤੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਥਰਮਲ ਪਲਾਂਟ ਖਰੀਦਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਥਰਮਲ ਪਲਾਂਟ ਖਰੀਦਿਆ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਸਾਧ ਦਿੱਤਾ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਇਦਾਦ ਦੀਆਂ ਰੈੱਡ ਐਂਟਰੀਆਂ ਦੀ। ਕਿਸ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ 'ਤੇ ਰੈੱਡ ਐਂਟਰੀਆਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ? ਮੋਹਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਅਸਲ 500 ਤੋਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਲ ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈੱਡ ਐਂਟਰੀ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਪਰਲ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਨਿਲਾਮ ਕਰਕੇ ਜ਼ਬਤ ਕਰਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਨਿਲਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਪੈਸਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨਿਵੇਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਜਾਵੇਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਵੱਜੀ ਹੈ। ਔਰ ਪਰਲ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੇਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ DC ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਸ਼ਕਾ ਜੈਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੋਹਾਲੀ ਖਰੜ ਅਤੇ ਡੇਰਾਬੱਸੀ ਦੇ SDMs ਨੂੰ ਸ਼ਨਾਖਤ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਦੀ ਖਰੀਦ ਅਤੇ ਵੇਚ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਕਮ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ।
दरअसल मुख्यमंत्री भगवंत मान ने जो बयान दिता उदों तो लैके हुण तक प्रशासन सरगर्म नज़र आ रहा है। परल ग्रुप की मालकी वाली जमीन की शिनाख्त करके उन्होंने खरीद वेच के तबादले को लैके असरदार ढंग रोकने लिए मोहाली प्रशासन ने डीसी आशिका जैन की अगवाई परल ग्रुप न संबंधित इन्होंने जायदादों की शिनाख्त कर वार्ड लगा इसते मनाही वाले होल्डिंग लगाने की प्रक्रिया आरंभ दी है। दरअसल मोहाली के कई पिंडों के बोर्ड लगा दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि साढ़े को सेबी द्वारा प्रदान की लगभग 500 जायदादों की सूची है। मोहाली खड़ डेराबसी के जिन्हें भी इलाके ने जायदाद वाले इन्हों की पछाण कर ली गई है। चारे पासे वाड़ कर दी गई है। आम लोगों खरीदण ते वेचण दे उत्ते पाबंदी लगाई गई है। जिहड़ा भी इस प्रॉपर्टी जायदाद नू खरीदे वेचेगा वो खुद जिम्मेवार होगा। इस करके कोई होर ठगी का शिकार ना हो जाए, नुकसान ना करा बैठे आर्थिक तौर पर, इस करके पहला ही हदायत दे दी गई है। उन्होंने कहा कि असी माल रिकॉर्ड में लाल एंट्रियां करने की प्रक्रिया भी आरंभ दी है। लगभग काम मुकम्मल हो चुका है। कोई भी इस जायदाद को वेचण या खरीदण के योग ना रहे, हुण तक ज़्यादातर काम पूरा हो चुका है। उन्होंने होर वेरवे सांझे करदे हुए कहा कि लोगों को अपील भी की है कि वह परल ग्रुप नाल संबंधित जिले में शिनाख्त की गई लाल एंट्री वाली जायदादों की खरीद वेच या उन्होंने तबादले तो बच बच जाए ता जो उन्होंने कोई भी धोखा ना हो सके। उन्होंने भी कहा कि सरकार परल के निवेशकों उन्हों की मेहनत की कमाई की पाई पाई वापस करने के लिए पूरी वचनबद्ध है। तो इस वचनबद्धता पूरी तरीके दे नाल सिरे तक नेपरे झाड़िया भी जाएगा। अगली खबर जुड़ी हुई है कच्चे अध्यापकों के प्रोटेस्ट के नाल। दरअसल संगरूर दे विचों तस्वीर देखने को मिली जिथे कहा गया कि अणमनुखी तशद्दद किया गया सरकार वालों। दरअसल पिछले दिनों के जो फैसला लिया गया सी कि कुछ कच्चे मुलाजम उन्होंने पक्का कर दिया गया, खास करके अध्यापकों की तनखाहों वाधा किया गया, पर कच्चे मुलाजमान तसली नहीं हुई। उन्होंने कहा कि हाले कई वर्गों को शामिल भी नहीं किया गया और जिहड़ियां तनखाहों वाधा किया गया इसनों रेगुलर करना ना समझा जाए, पक्का करना ना समझा जाए, तनखाह में वाधा करना वह भी मामूली जिहा इसनों इन्ना ना प्रचारिया जाए। तो इस रोस के संगरूर के मुख्यमंत्री की रिहायश के बाहर प्रदर्शन जिहड़ा हो रहा सी उत्थे लाठीचार्ज तक हो गया। संगरूर विखे कच्चे अध्यापकों ते लगे पक्के मोर्चे वालों रैगुलर होने लई पिछले लंबे समय तो धरना चल रहा है। अध्यापकों वालों मुख्यमंत्री की कोठी वाल मार्च करन तो लई संगरूर की पुलिस ने अध्यापकों उपर अन्नेवाह लाठीचार्ज किया। इस दीआं तस्वीरां भी आईआं ने। इस लाठीचार्ज विच कई अध्यापक ने जिहड़े गंभीर रूप दे विच उन्हां नूं सट्टां भी लगियां ने जानकारी मिली है। पुरश अध्यापकों दीआं पग्गां भी लथियां, धूह घड़ीस भी होई जिस दे नाल कई जिहड़ियां महिला अध्यापकावां सी जां जिहड़े कच्चे अध्यापक ने उन्हां दीआं चुन्नियां भी लथियां। डेमोक्रेटिक टीचर फ्रंट पंजाब दे सूबा प्रधान दिग्विजय पाल शर्मा ते सूबा सकत्तर बलवीर चंद लौंगोवाल ने कहा कि सरकार दा इस एक्शन नाल लोक पक्षी चेहरा नंगा हो गया। DTF वालों आगुआं ने सरकार की इस कार्रवाई से सख्त शब्दों में निखेधी की है। उन्होंने दस्सिया कि कच्चे मुलाजमान के रैगुलर होने लगाए पक्के मोर्चे की हमायत लई डेमोक्रेटिक टीचर फ्रंट ने पूरा समर्थन करदिया अज दे इस मार्च में शमूलियत भी की। पुलिस वालों लाठीचार्ज उपर उपरंत अनेक अध्यापकों गिरफ्तार भी किया गया, जिस विच DTF दे जिला फरीदकोट के प्रधान सुखविंदर सुखी, मानसा के प्रधान करमजीत तामकोट, राजविंदर वैनीवाल समेत DTF के कारकुनां ते कच्चे अध्यापकों गिरफ़्तार करके अपना असल चेहरा दिखा दिता। यह सरकार दे दावियां दी पोल खोलदे नज़र आए। कच्चे अध्यापक आगुआं ने कहा कि चोणां तो पहलां भगवंत मान ते केजरीवाल ने कच्चे अध्यापकों रैगुलर करन दा वादा कीता सी जिहड़ा कि पूरा नहीं कीता जा रहा। जिहड़े रैगुलर की तनखाहां वधाईआं गईआं ने उन्हां नूं पक्का करना ना दस्सिया जावे, सरकार गुमराह कर रही है। इस तरह की इल्जामबाजी भी लाई गई कच्चे अध्यापकों वालों। अध्यापकों नूं रैगुलर करन करके सारे भत्ते देण दी बजाय तनखाह विच उक्का पुक्का वाधा करके कीते वादे तो पिछे हटे मान सरकार और बठिंडा जिले के प्रधान रेशम सिंह, सकत्तर जसविंदर सिंह, इस तो अलावा होर कई आगू भी शामिल सन। उन्होंने कहा कि अध्यापकों दीआं मंगां पूरीआं करके टैंकी उपर चढ़े अध्यापकों नूं हेठां उतार के स्कूल भेजण वल कदम वधावे, ना कि लाठी दे जोर ते अध्यापकों दीआं मंगां नूं दरड़न दी चाल चले। इस सरकार दे खिलाफ काफ़ी नारेबाजी भी होई, लाठीचारी तो बाद रोस भी देखा गया। देखदे हां कि मसला हुण कित्थे तक पहुंचदा। अगली खबर जुड़ी है श्रोमणी अकाली दल के आगुआ दे नाल। उन्होंने मांग की है कि मोहाली नगर निगम दे विच जिहड़ी मर्ज करन दी तैयारी हो रही है खरड़ ते जिरकपुर नगर कौंसलां नूं, इह सरासर गलत है, इसका विरोध किया गया श्रोमणी अकाली दलों। प्रोफेसर प्रेम सिंह चंदू माजरा ने आप सरकार वालों खरड़ ते जिरकपुर नगर कौंसलां दा मोहाली नगर निगम नाल रलेवा करन दे नूं लैके उन्होंने कहा कि बेशक कीमती जमीन ते वित्ती स्रोत हथियाउण दे यतनां दी निखेधी करदे हां असीं, इस कदम नाल खरड़ ते जिरकपुर दोवां दा विकास बुरी तरह प्रभावित होवेगा। उन्होंने यह भी नाल कहा कि जिहड़ा
खरड़ नगर कौंसल कोल इस वक्त 750 करोड़ रुपए जमीन है, जबकि जीरकपुर नगर कौंसल कोल 250 एकड़ जमीन है। उन्होंने कहा कि दोवें नगर कौंसलों कोल सैकड़े करोड़ रुपए के वित्तीय स्रोत भी ने। उन्होंने भी जोर दे के आख्या कि आप कोल नगर कौंसलों का कब्जा नहीं है, इस वास्ते दोवां नूं भंग करके इन्हां दोनों का मोहाली नगर निगम नाल रलेवा करना चाहती है सरकार। उन्होंने कहा कि जया करके दोवां नगर कौंसलों की जमीन का लाहा लेना चाहती है, ये गमाडा हवाले करके इन्हां नूं आप दे प्रोजेक्टां लई दे के वित्तीय लाहा खट्टना चाहती है। प्रोफेसर चंदू माजरा ने भी कहा कि अकाली दल इस कदम का जोरदार विरोध करेगा। उन्होंने भी कहा कि आम सधारण लोग सरकार के इस कदम नाल बुरी तरह प्रभावित होणगे। उन्होंने दोवां कमेटियां अधीन अंदरूनी शहर प्रभावित होणगे क्योंकि उन्होंने अणडिठ किया जाएगा तो लोग सस्ते घर का लाभ नहीं लै सकणगे क्योंकि कमेटियां गमाडा हवाले कर नाल सारी जमीन महंगी हो जाएगी। अकाली दल ने इस गल के उत्ते भी जोर दिता कि आप सरकार पहला मोहाली का विकास करे, पिछले एक साल तो ज़्यादा समय तो मोहाली में कोई विकास कार्य नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि होर तो होर बरसाती पानी के निकासी का भी कोई प्रबंध नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि बलौंगी बडमाजरा ते जुझार नगर वर्गे अनेक पिंडां नूं निगम विच शामिल नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बजाए खरड़ ते जीरकपुर नगर कौंसलों के मोहाली नगर निगम विच रलेवा करन दे नाल सरकार नूं पहला नगर विचों बाहर रह गए इलाकों नूं निगम विच हद विच शामिल करना चाहिए। इस मौके के उत्ते होर भी श्रोमणी अकाली दल के आगू हाजिर सन, स्थानक आगू भी हाजिर सन, पर इस गल नूं लै के सरकार दे फैसले की निखेधी की जा रही है। पंजाब विजिलेंस ब्यूरो ने एक होर कार्रवाई की जिस दे विच तरन तारण जिले के सब तहसील झबाल के एक पटवारी जिसका नाम अभिजोत सिंह है तो तहसीलदार के रीडर गुरविंदर सिंह 50,000 रुपए रिश्वत लैन के दोष हेठ गिरफ्तार किया। 1,00,000 रुपए रिश्वत की मांग की गई सी। शिकायतकर्ता ने जदों इस बारे शिकायत दिती तो उस तो बाद विजिलेंस ने ट्रैप बिछाया, उस जाल दे विच फस गए तहसीलदार दा रीडर ते पटवारी अभिजोत सिंह। दरअसल मामला यह है कि मुलजम पटवारी ते रीडर नूं अवतार सिंह वासी पिंड स्वर्गापुरी जिला तरन तारण की शिकायत ते ही गिरफ्तार किया गया। इस संबंधी जानकारी दिंदिया विजिलेंस ब्यूरो ने कहा है कि शिकायतकर्ता अवतार सिंह ने विजिलेंस ब्यूरो अमृतसर रेंज की तरन तारण यूनिट को शिकायत दर्ज करवाई सी। मुलजम पटवारी ते रीडर ने झबाल के तहसीलदार वालों 25 मई 2023 नूं मुश्तरका खाता जमीन के मालक विच पास किए हुक्मां दे अमल नूं 1 महीने लिए रोकण बदले इस तों 1,00,000 रुपए रिश्वत मंगी। शिकायतकर्ता ने दस्या कि गुरमेज सिंह ते पलविंदर सिंह ने 2019 में तहसीलदार झबाल के दफ्तर में 68 कनाल सांझे खाते वाली जमीन की तकसीम नूं दरखास्त दित्ती सी। इस मामले में उसका पक्ष सुने बगैर तहसीलदार ने 25 मई 2023 नूं गुरमेज सिंह ते होरना दे हक विच फैसला कर दिता। इस फैसले तो बाद गुरमेज सिंह ने पटवारी अभिजोत सिंह नाल मिली भुगत करके 7 कनाल 14 मरले वाधू जमीन लई ते जदों शिकायतकर्ता ने पटवारी ते तहसीलदार दे रीडर कोल पहुँच की तो उन्होंने तहसीलदार दे हुक्म ते 1 महीने तक अमल रोकण लई उस तों 1,00,000 रुपए रिश्वत मंग लई। यह भी अगे दस्या गया कि शिकायत की मुढ़ली जांच तो बाद विजिलेंस ने ट्रैप लगाया सी। दोवें मुलजमान नूं दो सरकारी गवाहां की हाजिरी के गिरफ़्तार किया गया। 50,000 रुपए रिश्वत लेंद्या मौके पर ही काबू कर लिया गया, रंगे हत्थी फड़ लिया गया, मामला दर्ज कर लिया गया दोवां के खिलाफ। हुण उन्हां तो पुछगिछ भी होनी है कौन कौन होर मिलिया होया, इस तरह दीयां होर किहड़ियां कारवाइयां नूं इह अंजाम दिंदे रहे भ्रिष्टाचार के बदले, पर फिलहाल उन्हां दे उत्ते काबू पा लिया गया ते विजिलेंस दे उड़ीके चढ़ चुके ने। लुधियाणा के भी एक पुलिस को वड्डी कामयाब मिलती दिखाई दी है जिथे वड्डी मात्रा के 40 किलोग्राम हैरोइन बरामद की गई है। वो नशा तस्कर नूं भी काबू किया गया। दरअसल काउंटर इंटैलीजेंस ने इंटरनेशनल तस्कर नूं फड़िया। ड्रग सिंडीकेट का लैण देण का काम सारा वो संभालदा सी। शराब ठेकेदार अक्षय छाबड़ा का करीबी दस्या जा रहा। पंजाब के नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो NCB ते काउंटर इंटैलीजेंस ने इंटरनेशनल तस्कर सनी वर्मा नूं गिरफ्तार किया। सनी इंटरनेशनल ड्रग सिंडीकेट के लैण देण नूं संभालदा सी। उसकी महत्वपूर्ण भूमिका उस दे विच रहिंदी सी। गिरफ़्तार किए गए मुलजम नूं अक्षय छाबड़ा का करीबी दस्या गया जिहड़ा शराब का कारोबार करता है, ठेकेदार है। सनी की गिरफ़्तारी के लिए चलाए गए ऑपरेशन तो बाद अधिकारियों ने इसनूं गुप्त रखा। इसकी अगवाई पंजाब पुलिस के AIG नवजोत सिंह महल ने खुद ऑपरेशन करके की। यह भी दसना बनता है कि 7 महीने पहला दुगरी इलाके दे विच नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो NCB ने छापामारी करके हैरोइन दे नाल संदीप सिंह नाम का 36 साल निवासी मोहल्ला जनता नगर लुधियाणा गिरफ़्तार किया। उदों 20 किलोग्राम हैरोइन बरामद की गई, 17 ग्राम अफीम, 2 कारतूस
ਤੇ 5.5 ਲੱਖ ਨਗਦੀ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਈ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਹੈਰੋਇਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀ। 7 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪਕੜਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਸੰਦੀਪ, 20 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਤੇ ਹੋਰ ਪੈਸੇ ਮਿਲੇ ਸੀ ਉਸਦੇ ਕੋਲੋਂ। ਸੰਦੀਪ ਨੇ ਅਗਲਾ ਨਾਮ ਅਕਸ਼ੇ ਦਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਸੰਦੀਪ ਤੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਜਦੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਅਕਸ਼ੇ ਛਾਬੜਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਦਿੱਤਾ ਉਸਨੇ। ਅਕਸ਼ੇ ਛਾਬੜਾ ਤੇ ਉਸਦਾ ਸਾਥੀ ਗੌਰਵ ਗੋਰਾ ਉਰਫ ਅਜੇ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ 24 ਨਵੰਬਰ 2022 ਨੂੰ ਜੈਪੁਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। 1400 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਦੋਨੋਂ ਮੁੱਖ ਮੁਲਜ਼ਮ ਸ਼ਾਰਜਹਾਂ ਭੱਜਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਇਹਨਾਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ 1400 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਮੁਦਰਾ ਪੋਰਟ ਤੋਂ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ICP ਅਟਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ 250 ਕਿਲੋ ਹੈਰੋਇਨ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਭੇਜਣੀ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ NCB ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜ਼ੋਨਲ ਯੂਨਿਟ ਨੇ 40 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ ਜਿਹੜੀ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਅਫੀਮ ਵੀ ਕੁਛ ਮਾਤਰਾ 'ਚ ਜ਼ਬਤ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 18 ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਅਕਸ਼ੇ ਛਾਬੜਾ ਦੁਆਰਾ ਚਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਧੰਦਾ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦੀ ਵੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ।